વચના બચાવ તાલુકાના લાકડિયા ધોરીમાર્ગ પર ગઈકાલ રાત્રે સ્પેશિયલ ઓપરેશન ગ્રુપ ની ટીમ હોચમા હતી બાતમીના આધારે હરિયાણા પારસિંગની એક કાર અટકાવી તેની તલાસી લેતા તેમાંથી ₹1.47 કરોડની કિંમતનો કોકેન મળી આવ્યો હતો ટીમ દ્વારા કારમાં સવાર 4 શખસ पॉलिस पेट्रोलिंग में शंकास्पद कार में जत्थो झड़पायो पूर्व कच्छ पॉलिस सूचना अंतर्गत गई काले तारीख अठयाीस आदिपुर टीम ने सामखिया तरफ पेट्रोलिंग रवाना करवामा आवी हती। पेट्रोलिंग दरमियान लाकड़िया धोरी मार्ग पर भारत होटल नजीक त्र रस्ता पास पोलिस वाहन चेकिंग कामगिरी दरमियान एक शंकास्पद फोर्ड इकोस्पोट कार रजी नम HR 269824 નજીક આવતા તેને રોકવામાં આવી હતી કારમાં એક ડ્રાઈવર અને અન્ય 3 વ્યક્તિઓ સવાર હતા હરિયાણા પાસિંગની કારમાં કોકેન લવાતું હતું તમામ એકબીજાના સંબંધિત SP બાગમાર પૂર્વ કચ્છ SP સાગર બાગમાર દ્વારા જણાવાયું હતું કે ગયકાલ સાંજે લાકડિયા ધોરીમાર્ગ પાસે এসওজি ની ટીમ વાહન ચેકિંગ કામગીરી કરી રહી હતી ત્યારે એક હરિયાણા પારસીની કાર શંકાસ્પદ લાગતા તેને અટકાવી તેની તલાશી લેવામાં આવી હતી જેમાં કારના બોનેટ નીચે એર ફિલ્ટરમાંુપાવેલો શંકાસ્પદ જથ્થો મળી આવતા તેની FSL માફતે ચકાસણી કરવામાં આવતા તે કોકેન હોવાનું ખુલીયું હતું एक पॉइंट चार सात ना कोकेन नी बजार किमत एक पॉइंट चार सात करोड़ सप्ताह में आ बीजो मोटो जत्थो झड़पाय केस में कुल चार आरोपी नी अटक कराई छे। ते मा बे महिला छे। जारे माल मोकलनार एक आरोपी वोटेड छे। पकड़ायेला आरोपी मा एक दम्पती छे। जारे एक महिला माल मोकलना पत्नी छे। पूर्व कच्छ जिला एसओजी कल शाम को जब लाकड़िया पुलिस स्टेशन विस्तार में पेट्रोलिंग तथा वाहन चेकिंग में थी तब वाहन चेकिंग दरमियान एक शंकास्पद गाड़ी जो रोकने में आई और उस गाड़ी को चेक करने के दरमियान गाड़ी के बोनट का जो एयर फिल्टर का जगह है वहाँ से एक शंकास्पद जो है जत्था मिला जिसको बाद में एफ द्वारा चेक करवाने पर उसको उसमें कोकेन पाया गया जिसके अंतर्गत पुलिस द्वारा लाकड़े पुलिस स्टेशन विस्तार में वहाँ पे एनडीपीएस एक्ट के अंतर्गत गुना दाखिल किया गया है जिसमें टोटल पांच आरोपी है चार आरोपी पकड़े गए हैं एक वॉन्टेड है दो पुरुष और दो महिलाएं हैं उसमें जो अभी तक पकड़े गए हैं ये जत्था जो है ये लोग पंजाब से लेके आ रहे थे व्हीकल में और यहाँ पे कच्छ में उनको रिटेल में डिलीवरी करना था आ, कितने टाइम से और कैसे ये लोग कर रहे थे उसकी अभी पुलिस द्वारा इन्वेस्टिगेशन चालू है और आगे इनकी रिमांड भी पुलिस द्वारा लेने में आएगी जो आरोपी अभी तक पकड़े गए हैं उसमें एक ड्राइवर है जो गाड़ी चला रहा था दो लेडीज है और जो एक पुरुष है जो दो लेडीज है उसमें एक साथ में जो पुरुष है वो दोनों हस्बैंड वाइफ है और जो एक लेडी है वो जो जिस व्यक्ति ने डिलीवरी की है जो पंजाब का है उसकी वाइफ है तो ये सभी आपस में परिचित है और फैमिली रिलेशन वाले अलग अलग एंगल्स में पुलिस द्वारा तपास भी चालू है इनकी रिमांड भी लेने में आएगी और पूरा नेटवर्क के लोग कैसे चलाते हैं वो सभी एंगल्स में पुलिस द्वारा तपास कर करने है